Good morning, class prep. How are you? I hope you all are good. You all are eating healthy food and keeping your health fit and fine. So, bachcha, stay home, stay safe, wash your hands properly. So, today is our English class. आज हमारी कौन सी क्लास है? English क्लास है. और गरिमा मैम आज क्या डिस्कस करने वाली हैं फिर से? फर्स्ट साउंड. कौन सी साउंड? फर्स्ट साउंड. एज वी हैव डिस्कस्ड फर्स्ट साउंड इन अवर ऑनलाइन क्लास ऑल्सो, सो आज हम जल्दी से रिकैप्चुलेशन करेंगे उसका. ओके, सो जल्दी से देखेंगे. अभी जो हमारा पिक्चर गया है वो किसका है? खार का. तो खार का फर्स्ट साउंड क्या आता है? ख. खकार. क्या आता है? खकार. नेक्स्ट देखेंगे बेटा, बब्बस. कैसे बोलना सिखाया है मैम ने? बब्बस. नेक्स्ट इज बब्बोट. बब्बोट. ट्रेन. ट्रेन. नाउ पिक्चर देख के भी मैम ने सिखाया है, अगर आपको ऐसे मैम दे देंगी 3 अलग अलग डिफरेंट लेटर्स, तो आपको पहचानना है कि ये पिक्चर किसकी है. सो ये पिक्चर तो हमारी मैम ने सिखा रखा है किसकी है? द डॉग की है. वेरी गुड. नेक्स्ट इज बब्बर्स. हेलीकॉप्टर. देन hand. Popcorn. नाउ मैम ने जब हमारी ऑनलाइन क्लास हुई थी तो आपको क्या पढ़ाया था? फर्स्ट साउंड. तो आपकी स्पाइरल में पेज नंबर 1414 पर आपको ये पिक्चर्स दिखेंगे. तो हम जल्दी से इनका रिवीजन करेंगे बेटू. ठीक है, जिन लोगों ने ऑनलाइन क्लास अटेंड नहीं किया था ये उनके लिए भी है. तो फर्स्ट पिक्चर जो देख रहे हैं वो है नट्स की. नट्स किसको बोलते हैं? जब हम ड्राई फ्रूट्स खाते हैं ना, काजू, किशमिश, आलमंड्स, बादाम, अंजीर, फिग. सो जितने भी हम रेजिन्स, कैश्यूज़ वगैरह खाते हैं उनको क्या बोलते हैं? नट्स. तो नट्स का फर्स्ट साउंड क्या आता है? न नट्स. न नट्स. क्या आता है? न नट्स. नेक्स्ट इज बॉल. तो फर्स्ट साउंड क्या आ रहा है? ब. फर्स्ट साउंड क्या आ रहा है? ब. नेक्स्ट पिक्चर किसकी है? पैरट. पैरट. नेक्स्ट इज गिटार. गिटार. नाउ व्हाट इज दिस? एरो. एरो. नेक्स्ट इज ज़ेब्रा. Zebra. Next is dog. Dog. And what is this? Lamb. Lamb. And what is this? Cattle. Cattle. So पेज नंबर 15 पे एक्सरसाइज हमने ऑनलाइन क्लास में की थी. जिन बच्चों ने नहीं की है तो वो अभी देखेंगे बेटा. आपकी बुक में पिक्चर्स दे रखी हैं, इसका फर्स्ट साउंड आपको लिखना है. तो एरो का तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो अब आपको शुरू करना है गिटार. तो गिटार में फर्स्ट साउंड कौन सी आ रही? ग गिटार. तो आपको पापा ग और बेबी ग दोनों लिखने हैं. सो लेट्स स्टार्ट. आई एम सॉरी, लेट्स स्टार्ट. ग गिटार. Guitar. Parrot. Parrot. Next is cattle. Cattle. Cattle जिसमें हम टी भर के रखते हैं. Lamb. Lamb. Nuts. Nuts. हैमर. इसको क्या बोलते हैं? हैमर. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हैमर? हथौड़ा. जब हमें वॉल पे कोई कील लगानी होती है, नेल लगानी होती है, तो हम क्या मारते हैं उसके ऊपर? ह से हथौड़ा. और हथौड़ा को क्या बोलते हैं?
hammer. Jacket. Candle. Bottle. Now this is the name of a toy. Yo-yo. Star. So I hope फर्स्ट लेटर है जो पिक्चर का वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा. अब मैम आज आपको समझाएगी लास्ट साउंड. कौन सा साउंड? लास्ट मतलब जो आखिरी में आवाज़ आता है. अभी क्या होता है, फर्स्ट आवाज़ पहचानना तो बहुत सिंपल हो जाता है. अब आप कहोगे मैम हम लास्ट साउंड कैसे पहचानेंगे? तो लास्ट साउंड पहचानने के लिए आपको जो लास्ट वर्ड आता है उसको ज़ोर से बोलना होता है और थोड़ा सा ब्रेक करके बोलना है. सो मैम आपको सिखाती है कैसे बोलना है. जैसे फर्स्ट पिक्चर दे रखी है जिप की, तो हम इसको कैसे बोलेंगे? जिप. तो हमें पता चल गया लास्ट साउंड कौन सी आ रही है? प. जिप. नेक्स्ट इज बलून. अब कैसे बोलेंगे इसको? बलून को बोल के बताओ. आप तो कह रहे हो बलून. अभी तो आपको पता नहीं चल रहा कि कैसे बोलना है, कौन सी लास्ट साउंड आ रही है. तो इसमें आप कैसे बोलेंगे? बलून. कैसे बोलेंगे? मैम कैसे सिखा रही है? बलून. ओके. नेक्स्ट इज किसकी पिक्चर है? ये राजा को क्या बोलते हैं? किंग. तो लास्ट में कौन सा साउंड आ रहा है? ग. नेक्स्ट इज जीप. नेक्स्ट पिक्चर है फोक की. अब फोक में लास्ट साउंड कौन सा आ रहा है? फोक. जैसे मैं बोल रही हूँ आपको भी वैसे ही बोलना है. फोक. वो मैन. जब हमें बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगा ना, तब हम इसको डायरेक्ट भी बोल सकते हैं. जैसे हमने बोला फोक, तो हमें लास्ट में पता चलेगा क का साउंड आ रहा है. अभी आपका स्टार्टिंग का लेवल है, तो आप ब्रेक करके बोलो तो आपको अच्छे से समझ में आएगा. वो मैन. वुमेन का साउंड आ रहा है. वुमेन कौन होती है? औरत. हिंदी में पढ़ते हैं ना, औ से औरत, ममता की मूरत. नेक्स्ट इज नेस्ट. नेक्स्ट इज शीप. एंड लास्ट इज फेदर. का साउंड आ रहा है. सो आई होप आपको लास्ट साउंड थोड़ा समझ में आया होगा. अब इससे रिलेटेड एक्सरसाइज है बेटा इसकी. अब इसमें हमें लास्ट साउंड लिखना है. इसमें हमें कौन सा साउंड लिखना है? लास्ट साउंड लिखना है. सो वेरी सिंपल. अब बलून की पिक्चर में तो इन्होंने लिखा हुआ है पापा एन और बेबी एन, न. अब नेक्स्ट पिक्चर है बस की. तो बस में कौन सा साउंड आ रहा है? बस. तो आपको कौन सा साउंड लिखना है? स. नेक्स्ट इज फोक. कैसे बोलना सिखाया मैम ने? फोक. नेक्स्ट पिक्चर. जब भी पापा मम्मी या कोई भी व्हीकल चलाता है तो सबसे ज़रूरी क्या होता है अपने सेफ्टी में? क्योंकि जब हम टू व्हीलर चलाते हैं, जो 2 चक्के वाली गाड़ी चलाते हैं, 2 व्हील्स वाली गाड़ी चलाते हैं, तो हमारे पास क्या नहीं होता है? सीट बेल्ट तो होता नहीं है. तो हमें अपनी सेफ्टी के लिए क्या पहनना चाहिए? हेलमेट. क्या पहनना चाहिए? हेलमेट. तो लास्ट में कौन सा साउंड आ रहा है? ट. नेक्स्ट इज आइसक्रीम. कैसे बोलेंगे बेटा? आइसक्रीम. नेक्स्ट इज शीप. नेक्स्ट पिक्चर है बर्ड. नेक्स्ट इज किंग.
किंग, पता चल रहा है अब साउंड? खुद से भी बोलेंगे तो भी समझ आएगा। जीप, जीप, जीप। लोटस, आप जैसे करेंगे आपको पता चलेगा कौन सा साउंड है ये, लेटर एस का, लोटस। नेक्स्ट इज फॉक्स, टेक एन एक्सरे, टेक एन एक्सरे, टेक एन एक्सरे, एक्सरे ऑफ माई हैंड। सो विच साउंड इज दिस? और लास्ट वाली पिक्चर है जब हम पूरे साल में बहुत अच्छा काम करते हैं तो एनुअल फंक्शन पे हमें क्या पहनाती है मैम? मेडल, मेडल। कैसे बोलेना है आपको? मेडल। लास्ट में अपना आप आपको पता चलेगा का साउंड आ रहा है, मेडल, मेडल। सो आई होप बेटा आपको ये क्लास अच्छे से समझ में आया होगा आज। सो अब आपको क्या करना है राजा? आपको इनकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, इनको बोलना सीखना है। बोलने सीखने के बाद ये वाला जो वर्क है आपको किस में करना है? अपनी स्पाइरल में करना है। ओके, सो डू योर वर्क इन योर स्पाइरल। सो बाय द टाइम टेक केयर ऑफ योर सेल्फ। थैंक यू सो मच, बाय बाय।